हाय गाइस, माय नेम इज ए और मैं आ चुका हूँ एक ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। यह वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटेंस, बहुत ही क्रीपी, बहुत ही डरावनी। तो आपका टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधा चलते हैं इंट्रो की तरफ। मैक्सिको में एक ऐसा अम्यूजमेंट पार्क मौजूद था जिसे सन 2017 के बाद बंद कर दिया गया। उसका कारण ये था कि उधर 4 लोगों की रहस्यमय तरीके से मौत हो गई, जिनका कारण अभी तक पता नहीं चला है। और आज की हमारी पहली वीडियो उसी अम्यूजमेंट पार्क की है, और यह वीडियो तब की है जब उस अम्यूजमेंट पार्क को बंद करने वाले थे। Son 5 o 6 vueltas. ¡Está bien recio! Abajo no, abajo, en la parte de abajo no. ¡Que no se cae! Es una pista. Otra. ¡Ay, si no le da recio! Y yo puedo enseñar que me... Así es el juego, así es. ¡Mira un brincolín! ¿Cuál? ¡Ay! ¡Ay, aquí donde bajo me da miedo! ¡La Serena! ¡Ay! हम लोग रोलर कोस्टर की आखिरी वाली सीट पे एक बच्चे जैसी आकृति को देख सकते हैं, जो कि शुरू के वक्त उधर नहीं थी और ना ही वीडियो के आखिरी में। तो यह क्या चीज है जो उन्होंने इधर रिकॉर्ड की? क्या यही कारण है उधर लोगों की मौत का? मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। एलन अपनी पूरी टीम के साथ एक ऐसे घर में आए हुए हैं जिसके बारे में लोग कहते हैं कि यह घर एक नहीं बल्कि कई आत्माओं के कब्जे में है। करीब 2 घंटे इन्वेस्टिगेट करने के बाद जब उन्हें उधर कुछ भी नहीं मिला तो वह उधर ओइजा बोर्ड खेलने लगते हैं, और उसी के बाद से उनकी जिंदगी के लंबे लंबे यल लग जाते हैं। Todo mundo junto, velho. Junto, velho. Mira aqui. Calma, todo mundo. Ô, mira a lanterna lá, gordinho. Da casa. Sai da casa, velho. Sai. Que foi? Sai. Ô, tenta abrir a porta aqui, velho. Ô, tenta abrir a porta aqui. Ô, tenta abrir. Não vai. Mano, ajuda todo mundo aqui, calma. A porta não quer abrir, mano. Calma, velho, calma, não apavora não, calma aí, calma. Que foi? Ah, acendeu a lanterna. ओइजा बोर्ड खेलने के कुछ ही देर बाद उस कमरे में आग लग जाती है। वह बचने के लिए भागते हैं तो सामने का दरवाजा ही नहीं खुलता। उनके दोस्त बाहर से भी ट्राई करते हैं लेकिन वह दरवाजा नहीं खुलता। लेकिन आखिरकार वह दरवाजा खुल ही जाता है। तो क्या उस दरवाजे को किसी भूत ने पकड़ के रखा था या फिर ये कोई मजाक था? मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। Ó, todo mundo junto, velho. Junto, velho. Mira aqui. Calma, todo mundo. Ô, mira a lanterna lá, gordinho. Da casa. Sai da casa, velho. Sai. Que foi? आज की हमारी तीसरी वीडियो लॉकडाउन के समय की है। लॉकडाउन में जब एक मेट्रो स्टेशन बंद पड़ा हुआ था
तो एक व्यक्ति उस मेट्रो स्टेशन को अपने कैमरे में रिकॉर्ड कर रहा था। तो तभी उसके कैमरे में यह चीज़ रिकॉर्ड हो जाती है। क्या आप देख पाए? हम लोग आगे वाली सीट पे एक मोशनलेस फिगर को देख सकते हैं जो कि बिना किसी मूवमेंट के उधर बैठी हुई है। उस व्यक्ति को उस वक्त यह नज़र भी नहीं आया था। वह व्यक्ति जब बाहर जाता है तो फिर से उसके कैमरे में यह रिकॉर्ड हो जाता है। हम लोग फिर से उसी फिगर को देख सकते हैं, लेकिन वह इस बार किसी ट्रेन के अंदर नहीं है, वह दूसरे प्लेटफॉर्म पर खड़ी हुई है। तो आखिर यह क्या चीज़ है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। एक गोस्ट हंटर टीम एक ऐसे घर में गए हुए हैं जिसके बारे में लोग कहते हैं कि इधर एक लड़की की आत्मा है जो कि अपने बच्चों को लेके घूमती है। इन्वेस्टिगेशन शुरू करने के कुछ ही समय बाद उनका सामना इस चीज़ से हो जाता है। Mano, tem batida, tem batida. Ô, Rian! Ali, mano! Sai! Sai! Ô, Rian, tinha alguma coisa aqui, velho. Quem tá aí? हम एक चेहरे को देख सकते हैं जो कि एक कमरे से झांकता हुआ नजर आता है, और जब वह व्यक्ति उसे देखता है तो वह कमरे के अंदर चला जाता है। लेकिन उधर पहुंचने पर उसे उधर कुछ भी नजर नहीं आता। लेकिन सिलसिला यहीं पर ख़त्म नहीं होता। आगे जो उसके साथ होता है वो तो इनके रोंगटे ही खड़े कर देता है। Tinha alguém aqui, velho. Tinha alguém aqui, mano. Ô, Rian, olha isso aí, velho. Ô, que é isso, mano? Cara, que loucura. Vou avisar os caras. Ô, Lucas. हम लोग कुछ इंसानी हाथों को देख सकते हैं जिसे देख के यह लोग इतना डर जाते हैं कि उस घर से भाग जाते हैं। लेकिन उनका मूड एक आखिरी कमरे को इन्वेस्टिगेट करने को करता है, और उस वक्त उनके कैमरे में यह रिकॉर्ड हो जाता है। Mano, criança chorando. É criança chorando. Ela tá aqui, velho. Ela tá aqui. Mano. É ela, mano. Cadê? Ô, galera, ô. Mano, sumiu, velho. Sai, calma aí. Sai daí. हम लोग एक फिगर को देख सकते हैं जिसके मुंह पर कोई भी इंप्रेशन नहीं है, और उसके हाथ में एक बच्चा भी होता है। लेकिन अगले ही शॉट में वह उधर से गायब हो जाती है, और जब यह व्यक्ति उधर देखने जाता है तो उसे उधर कुछ भी नहीं मिलता। तो क्या इन्होंने उस औरत को कैप्चर कर लिया है जिसको ये इधर कैप्चर करने आए थे, या फिर ये कोई मजाक है? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज की हमारी आखिरी वीडियो एक शॉर्ट क्लिप है। जापान में रहने वाले एक व्यक्ति को अपने बाथरूम में अजीबोगरीब आवाज़ें आ रही थी, तो वह अपना कैमरा लेके बाथरूम के बाहर ही बैठ गया, और उसके कैमरे में यह रिकॉर्ड हो गया। आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।